We're starting with NEET problem solving, gravitation, lecture number 2 of NEET problem solving. Today I'll be solving tutorial sheet second one. I've selected some questions which we are going to solve right now. Question number 3, tutorial sheet 2, page number 7. Pay attention over here. If the distance between the earth and the moon is d, earth aur moon ke beech mein kitna distance hai beta, d hai distance, ad hai. And if the mass of the earth is 81 times mass of the moon, ye diya hua hai. At what distance from the center the gravitational field of the earth is zero? Gravitational field is zero. Gravitational field zero hai dono ke beech mein, matlab gravitational intensity zero hai. Dono ke beech mein aise koi point rahega where the gravitational intensity will be zero. Can I say let this distance be x? So yahan se distance kitna ho jayega beta, d minus x, because total distance d hai na from center. Gravitational intensity is zero, matlab kya, intensity due to earth and intensity due to moon should cancel, because intensity ka direction kya rehta hai, towards the mass. To ye mass hai to iska intensity aise rahega. Can I say ig1? And इसके कारण इंटेंसिटी यहां पर रहेगा आई जी टू. एंड ओवर योर सिंस द ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी एट दिस पॉइंट इज जीरो, कैन आई से आई जी वन इज इक्वल टू आई जी टू? ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी का फॉर्मूला पता है, जी एम बाय आर स्क्वायर. व्हाट इज द फॉर्मूला? जी एम बाय आर स्क्वायर. सो जी मास ऑफ अर्थ बाय आर स्क्वायर, बट आर यहां से यहां तक एक्स है ना, एंड यहां पर हो जाएगा जी एम मून by r, r is d minus x the whole square. Cancel, cancel. Mass of the earth is 81 times mass of the moon is given upon x square. Mass of the moon upon d minus x the whole square. Moon cancel, take root on both sides, ye ho jayega 9 by x is 1 upon d minus x, cross multiply 9d माइनस 9x इज इक्वल टू बेटा x. सो x हो जाएगा 9d बाई 10. ये आंसर है, समझ में आ रहा है बात? अच्छा, इसका एक शॉर्टकट भी है. सीधा आंसर आएगा, x विल बी d अपॉन रूट ऑफ m2 अपॉन m1 प्लस 1. M2 is the other mass and M1 is that mass which is measured from x1. मतलब x कहां से measured है? Earth से. So that is M1. तो क्या हम इसको लिख सकते हैं ऐसे, d upon root of mass moon upon mass earth plus 1. Can I write this as d upon root of 1 by 81 plus 1? और इसका आंसर सेम आपको 9d by 10 ही है आएगा. A short trick directly you can do, but always remember x is measured from mass m1. ये important trick है, ये important concept है उसका, shortcut का, वरना आप shortcut नहीं कर सकते. समझ में आ रहा है ना? I have selected the best of the questions from tutorial 2. Do it. अच्छा, वेंसडे को डाउट सॉल्विंग रहेगा. जिनको आना है वो आ सकता है, जो लोगों ने सॉल्व किया दे विल कम, बट दे विल कम एट 8:30. एक ही बैच है डाउट सॉल्विंग का.
ये 30 to 10 डाउट सॉल्विंग लेक्चर. दोज हू हैव डाउट्स फ्रॉम ट्यूटोरियल्स यू कैन कम एट 8:30 to 10. जिसने नहीं सॉल्व किया मत आना, ठीक है? जिसने सॉल्व किया दे विल कम. सो यू हैव टुडेज डे टुमारो, तो आप लोग ट्यूटोरियल 1 और 2 आराम से सॉल्व कर सकते हैं. वट एवर डाउट्स यूल हैव यूल कम इट ऑन वेंस यूल कम ऑन वेंसडे विच सॉल्व एवरीथिंग. फ्राइडे को हॉलीडे रहेगा, संडे को उसका टेस्ट रहेगा, ठीक है ना? You get this? Question number 9. Ninth question. Carefully understand this thing. A body of mass m is situated at a distance of 4 R from the earth's surface. How much minimum energy should be given to escape? Suno meri baat. Mass m hai, radius r hai. Keh raha hai, it is situated at a distance of 4 R. From the earth surface. इसको उठा के कहां पर फेंक देना है? इंफिनिटी पर. थ्रो इट वेयर बेटा? इंफिनिटी. समझ में आ रहा है? अच्छा, इंफिनिटी पर जाकर फेंक देना है, मतलब इंफिनिटी पर इसका एनर्जी कितना कर देना है? जीरो. इंफिनिटी पर इसका एनर्जी कितना कर देना है? जीरो. अच्छा, यू नो वन थिंग, that minimum amount of energy used to escape from the influence of the earth is termed as binding energy. Okay, what is the formula for binding energy? GMM by binding energy rest rahega, to formula kya hai beta? GMM by R. Aur agar revolving hai तो हो जाएगा GMM by 2R. बट यहाँ पर revolving कुछ बोल रहा नहीं है. It is at rest at a distance. अच्छा, what is छोटा R stand for? R plus H. So what is binding energy? GMM by R plus H. क्या हो जाएगा आंसर? 5R. But I, you know what is GM stand for? बोलो. GR square. What is the answer? अच्छा, अगर ये रिवॉल्व करता होता तो 10. हाँ, तो यहाँ पे 10 आ जाता, तो ये हो जाता एम जी आर बाई 10. You getting it? Question number 14. At some planet G of the planet at 1.96 meter per second square, it is safe to jump at a height on the earth as 2 meter. How much height will it jump on the planet? मैंने jump किया earth पे, कितना meter? 2 meter. कितना जी है ऑन दी अर्थ? अच्छा, मैं एक प्लेनेट पर जाऊं जिसका जी इतना है, उतना ही ताकत से मैं कितना जंप कर पाऊंगा? मैंने यहां पर ताकत लगाया, कितना जंप कर पाया? 2 meter. मैं उतनी ही ताकत लगा के उधर कितना जंप कर पाऊंगा? अच्छा, ताकत मतलब कौन सा? एनर्जी यार, पोटेंशियल. तो माय वर्क इज कन्वर्टेड इनटू व्हिच एनर्जी बेटा? पोटेंशियल एनर्जी. Can I say potential energy? That means my taakat is constant over here as there. What is taakat ka formula? Achha, mass is going to remain the same. Can I say GH is constant? Matlab, can I say G1, H1 will become equal to? Ho gaya, solve kar lo.
तो G1 मतलब हम लोग ले लेते हैं सपोज अर्थ, अर्थ 9.8 कितना जम किया आपने 2 मीटर, प्लैनेट का जी कितना है 1.96, कितना जम करेंगे आप, तो ये हो जाएगा 5 5 2 10, तो उतनी ही ताकत लगाकर आप कितना जम कर पाएंगे 10 मीटर। डिड यू अंडरस्टैंड? थर्टीन सम कर लेते हैं, इट्स इंपॉर्टेंट सम, दैट्स व्हाई आपको बैठ के सॉल्व करना पड़ेगा, बाकी सब आई हैव सेलेक्टेड द बेस्ट, बाकी सब आपको बैठ के सॉल्व करना पड़ेगा रिवाइजिंग द सिनॉप्सिस बिकॉज आई हैव डन ट्यूटोरियल 1 मीडियम लेवल। 13, द वैल्यू ऑफ जी रिड्यूसेस टू हाफ ऑफ इट्स वैल्यू ऑफ द सर्फेस, एच इज इक्वल हाउ मच, तो जी एच कितना हो गया, हाफ ऑफ जी, ये दिया हुआ है, समझ में आ रहा है क्या, हमको हाइट चाहिए। अच्छा, डज एनीवन नो द जीएच का फॉर्मूला, जी बिग आर स्क्वायर अपॉन स्मॉल आर स्क्वायर, दिस इज द फॉर्मूला, ये आना चाहिए आपको, ये तो दिया हुआ है, कैन आई से जीएच अपॉन जी इज बड़ा आर अपॉन छोटा आर द होल स्क्वायर, बट जीएच अपॉन जी इन द क्वेश्चन इज गिवन एज हाफ, सो इफ आई टेक रूट आर बाय आर विल बिकम 1/√2, व्हाट इज आर स्टैंड फॉर, आर प्लस एच क्रॉस मल्टीप्लाई, सो रूट टू आर विल बी आर प्लस एच, सो एच विल बिकम रूट टू आर इन टू रूट टू माइनस वन ना, ये आंसर मिल गया हमको, आंसर क्या आएगा 4। Are you all understanding? Question number 19. Acha, question number 19. One projectile after deviating from the path starts moving round the earth in a radius 9 times of the radius of the earth. मतलब पहले R1 कितना था, R था, अब कितना हो गया 9R, द टाइम पीरियड। अच्छा, हमको मालूम है कि लेट द इनिशियल टाइम पीरियड बी T1, सिंस इट इज क्लोज टू द अर्थ, याद है T1 इज 2π√R/g, इसको कहते हैं क्लोज टू अर्थ सैटेलाइट, याद है, और उसका R1 कितना था, R ही था, अब R2 कितना कर दिया मैंने, कह रहा है T2 कितना टाइम हो जाएगा, समझ में आ रहा है क्या, पहले इट वाज रिवॉल्विंग क्लोज टू द अर्थ, टाइम पीरियड वाज 2π√R/g, ये तो हमने थ्योरी से पता कर लिया, अब रेडियस कितना गुना कर दिया ऑर्बिट का मैंने, 9 गुना, विच थ्योरम विल आई यूज, याद है केप्लर्स लॉ, क्या कहता है, T² इज प्रोपोर्शनल टू R³, सो T विल बी प्रोपोर्शनल टू R³/2, अब ट्रिक देखो, R की जगह सिर्फ वो नंबर डाल दो जितना गुना हो गया, कितना टाइम हो गया 9, सो जस्ट पुट 9 नंबर raised to 3/2, 9³, हाँ 9³ जितना भी होगा उसका रूट अगर आप निकालेंगे तो कितना आएगा बेटा 27, 9 9 81 into 9, 81 का रूट 9 होता है, 9 का रूट 3 होता है, तो 3 9 क्या होगा 27, तो ये हो जाएगा 27 टाइम्स, मतलब टाइम पीरियड कितना गुना हो गया 27 टाइम्स, मतलब कैन आई से T2 इज बिकमिंग 27 टाइम्स ऑफ T1, सो 27 टाइम्स T1 का वैल्यू कितना है, या तो आपको 27 नंबर जहां पर भी दिखेगा वो आंसर रहेगा, अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग, 27 नंबर किस में है, सिर्फ बी में है, एंड इनिशियल टाइम पीरियड इज क्लोज टू द अर्थ वाज 2π√R/g, दैट इज अंडरस्टूड ओनली। ये बेसिक फैक्ट्स हमको पता होना चाहिए, पे अटेंशन ओवर हियर प्लीज।
क्लियर है? अच्छा नीचे कुछ ग्राफ्स दिए हुए हैं, दैट ग्राफ यू कैन रीड फ्रॉम द टेबल। अरे सेकंड लेक्चर में टेबल दिया ना सब, उसमें से ग्राफ आपको देख के टिक मार्क करना है, तो ग्राफ का कोई दिक्कत नहीं है, आपको ग्राफ्स आ जाएंगे बिकॉज़ आई हैव गिवन यू रेडीमेड एवरीथिंग। क्वेश्चन नंबर 24, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पे अटेंशन। तो कुछ भी डाउट रहेगा यू कैन आस्क इन डाउट सॉल्विंग लेक्चर 24। अब सुना, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मास ऑफ पार्टिकल 1 kg आर ईच प्लेस्ड अलोंग एक्स एक्सिस एट x1, 2, 4, 8, देन द ग्रेविटेशनल फील्ड एट इंटेंसिटी एट ओरिजिन। सुनो मेरी बात, ये इंटीजर लाइन है, इंटीजर लाइन यहां पर है, कह रहे हैं मासेस ऑफ 1 kg आर प्लेस्ड एट 1 meter, 2 meter, कितना मीटर, 4 meter, देन टिल हमको ओरिजिन पर इसका इंटेंसिटी निकालना है। क्या निकालना है इसका? इंटेंसिटी। इंटेंसिटी का फॉर्मूला क्या है? जीएम बाय आर स्क्वायर। तो इसके कारण जीएम बाय आर स्क्वायर कितना रहेगा? जीएम बाय 1 स्क्वायर। इसके कारण कितना रहेगा? जीएम बाय 2 स्क्वायर। इसके कारण कितना रहेगा? समझ में आ रहा है ना? एंड ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी इज ऑलवेज अट्रैक्टिव बिकॉज इट विल बी ऑलवेज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द मास। मतलब अगर इधर मैं खड़ा हो जाऊं तो मुझे ये मास भी खींचेगा, ये भी खींचेगा, ये भी खींचेगा, ये भी खींचेगा, तो सभी एक ही डायरेक्शन में है ना। सो ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी, स्टॉप राइटिंग, ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी का जनरल फॉर्मूला विल बिकम जीएम बाय आर स्क्वायर। आर स्क्वायर मतलब 1/1 स्क्वायर प्लस 1/2 स्क्वायर प्लस 1/ डॉटेड डॉटेड टिल इंफिनिटी। बोलो, अब सुनो मेरी बात, इधर एम का वैल्यू कितना है? 1 kg। मास कितना दिया बेटा? मतलब ये हर एक का वैल्यू कितना है? 1 kg है ये सब, जितना भी है सब 1 kg है। तो ये क्या हो गया? ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी एट द ओरिजिन क्या हो गया? जी एम तो 1 है, कैन आई राइट 1/1, 4 square, 4 cube, क्या ऐसे लिख सकता हूं मैं इसको? अरे मैथ्स आता है क्या? 1/1, 4, 4 square, 4 cube, 8 square is 4 cube ना, ये क्या है? इसको बोलते हैं, इस सीरीज को कहते हैं ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन टिल इंफिनिटी। ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन टिल इंफिनिटी कितना होता है? बोला तो फॉर्मूला फॉर एस इंफिनिटी, ये तो जी का जी है, ये इंफिनिटी का जीपी का सीरीज है। फॉर्मूला रहेगा a/(1 - r), क्या रहेगा बेटा इसको? a/(1 - r), वे इज द फर्स्ट टर्म एंड आर इज द कॉमन रेशियो, आता है ना? सो ई जी विल बिकम जी, हो गया आंसर। ए कितना है? फर्स्ट टर्म कितना है? 1 है, और कॉमन रेशियो कितना है बच्चा? 1/4, 1 - 1/4 is 3/4, ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा? 4g/3। दिस इज द आंसर, स्टार्ट। Do you understand? You can write it in GP, and S infinity for GP is a/(1 - r), where A is the first term and R is the common ratio. Got it? Twenty-fifth.
पे अटेंशन प्लीज. क्लियर है, समझ में आ रहा है? यस. डायमीटर एंड मास ऑफ द प्लैनेट इज डबल ऑफ दैट ऑफ द अर्थ. एक प्लैनेट है जिसका डायमीटर डबल है, डायमीटर डबल रहेगा तो रेडियस भी कितना रहेगा? रेडियस ऑफ द प्लैनेट इज डबल ऑफ दैट ऑफ द रेडियस ऑफ द अर्थ एंड मास ऑफ द प्लैनेट इज ऑल्सो डबल ऑफ द मास ऑफ द अर्थ. टाइम पीरियड ऑफ अ पेंड्यूलम ऑन द प्लैनेट इज हाउ मच? अच्छा, बाद में वो पेंडुलम की बाद में बात करते हैं. कैन आई फाइंड जी ऑन द प्लैनेट? जी का फॉर्मूला याद है? जी एम बाय. अब यू जस्ट प्ले विद द नंबर्स. ओके, मास कितना गुना हो गया? ट्वाइस. रेडियस कितना गुना हो गया? ट्वाइस. तो ट्वाइस का स्क्वायर ना बेटा, मतलब ये कितना हो जाएगा? हाफ ना. मतलब ग्रेविटी ऑन द प्लैनेट इज हाफ ऑफ ग्रेविटी ऑन द अर्थ, इतना तो मान सकते हो, इतना तो पता है ना. अच्छा, व्हाट इज टाइम पीरियड ऑफ सिंपल पेंडुलम? 2π√L/g. पहला वाला फॉर्मूला हमने ये लिया, दूसरा वाला फॉर्मूला हम ये लेंगे. कैन आई से टाइम पीरियड इज इनवर्स टू √g? अब क्या करना है, g की जगह ये नंबर डाल देना है. यस ऑर नो? तो ये नंबर इफ आई पुट क्या हो जाएगा? 1/√2. हाफ का रूट ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा? √2. मतलब कैन आई से टाइम पीरियड ऑन द प्लैनेट इज √2 टाइम्स टाइम पीरियड ऑन द अर्थ? आंसर इज गॉट. अंडरस्टूड? यू अंडरस्टैंडिंग एवरीवन? इंपॉर्टेंट है. समझ में आ रहा है? अमर व्हाट? क्वेश्चन नंबर 27. अ सैटेलाइट ऑफ अर्थ ऑफ मास m इज टेकन फ्रॉम अ ऑर्बिटल रेडियस 2r to 3r. मतलब क्या था? ये अर्थ है, मास m रेडियस r. एक सैटेलाइट इधर है, कितने रेडियस में? बोलो. 2r. उसको हम उठाकर लेकर गए कहां पर? 3r पर. कह रहे कितना वर्क डन हो गया यहां से यहां तक लेके जाने में. अच्छा, इसके पास कितना एनर्जी है? व्हाट इज द टोटल एनर्जी फॉर अ रिवॉल्विंग सैटेलाइट? बोलो, टोटल एनर्जी इधर कितना है? जी माइनस जी एम एम बाय आर, बट 2r हो गया ना, फ्रॉम द सेंटर है ना 2r. और इधर का टोटल एनर्जी कितना रहेगा बेटा? बाय 3r. Always remember, work done is change in energy. That is total energy final minus total energy initial. Work energy theorem. Change in energy. So, ye ho jayega minus gmm by 3r. Minus or minus will become plus gmm by 2r. What is common? R is common. Ye ho jayega half minus 1/3. गिरेंगे ना बड़ा, यहाँ पर गलती है. व्हाट इज टोटल एनर्जी फॉर अ रिवॉल्विंग सैटेलाइट? जीएमएम बाय 2r. तो r तो 2r है, यहाँ पर 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, ये
तो यहां पर 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये 2 बाहर आ गया। तो व्हाट इज द आंसर कमिंग, जी एम एम बाय 12 आर यू विल गेट। समझ में आ रहा है बात, ये 2 को भूलना मत है ये, बिकॉज टोटल एनर्जी फॉर अ रिवॉल्विंग सैटेलाइट इज माइनस जी एम एम बाय 2 आर। आंसर इज जी एम एम बाय 12 आर। Now, next question, question number 28. The intensity of gravitational field is 6 Newton per kg at a distance of 8000 kilometer. Kilometer matlab 10 is to 3 meter. Find the gravitational potential at that point. फॉर्मूला आपको आना चाहिए सिर्फ, इसको आईजी की जगह क्या मैं ईजी भी लिख सकता हूँ, चलेगा ना? आईजी ईजी जो लिखना है लिख सकते हैं। ई का फॉर्मूला याद है? वी बाय आर इन टर्म्स ऑफ वी एन आर, ई इज इक्वल टू वी बाय आर। तो वी क्या हो जाएगा? ईजी कितना है? 6 इंटू 4.8 into 10 raised to 7 volt is the potential at that point. Formula कौन सा? ये वाला आपको आना चाहिए। अगर formula नहीं आएगा तो you can't do the sum. You getting it? Two spheres of the same material. बेटा, whenever they ask you material same, मतलब their density is constant. Are placed in such a way that they are touching each other. The gravitational force between them. तो ये दो spheres है, they are touching one another. तो what is the distance between the centers? 2 r. बराबर है ना? तो फोर्स बिटवीन देम क्या रहेगा? जी एम वन एम टू बाय 2 r square। बट मास सेम नहीं है, दोनों का डेंसिटी सेम है बेटा, डेंसिटी दोनों का सेम है। तो क्या एक्सप्रेस कर सकते हैं इसको डेंसिटी के टर्म्स में? मास को कैसे लिखेंगे बच्चा? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। गेटिंग इट? सो ये हो जाएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, कितना होता है? 4/3 πr³। ये भी क्या? डेंसिटी इंटू 4/3 πr³ बाय 4 r² ना, r स्क्वायर, 4 r² हो जाएगा ये। अच्छा, आप सिर्फ r को देखो, r को, ऊपर का r कितना हो गया? r6, और नीचे का r कितना हो गया? r²। सो कैन आई से इट इज प्रोपोर्शनल टू r⁴। तो वेन एवर दे टेल यू आइडेंटिकल, you have to express in terms of density and force will come directly proportional to r raised to 4. Bolo. Important hai, books mein bhi diya hua hai bahut sari. Aapko aana chahiye. Getting it? Question number 35.
carefully. If the earth is treated as a sphere, the angular momentum of the axis. सुनो इधर बात. Earth है, mass है, radius आ रहा, घूम रहा है about its own axis. The angular momentum चाहिए. हमने rotational motion में पढ़ा angular momentum of a घूमने वाला body is I omega. What is momentum of inertia for a body for a solid sphere? mr square. And omega को लिख सकते हैं 2 pi by t. लो मिली आंसर. तो ये हो जाएगा 4 by 5 mr square. Pi by t. This is angular momentum of the earth, where earth is taken as a solid sphere. भरा हुआ है ना अंदर से earth पूरा. तो ये solid sphere ले लिया हमने पूरा. This is a game of formulas only. If you know, you know. Don't know, then don't know. ऐसे हो गया. सिस्टमैटिकली सब चीज करेंगे तो एकदम इजी है. क्वेश्चन नंबर 40. अ स्पेस शटल इज लॉन्च्ड इन अ सर्कुलर ऑर्बिट नियर द अर्थ सर्फेस. अच्छा कोई मुझे बता सकता है व्हाट इज द ऑर्बिटल स्पीड फॉर अ सैटेलाइट क्लोज टू द अर्थ. अप्रॉक्सीमेटली कितना होगा? 8 किलोमीटर पर सेकेंड याद है? अच्छा एस्केप स्पीड कितना है? तो कितना एक्स्ट्रा स्पीड देना पड़ेगा ताकि इट विल एस्केप? मार्क द आंसर 3.28. अरे भाई वो घूम रहा था उसको उठा के फेंक देना है तो कितना एक्स्ट्रा देना पड़ेगा? प्लस 3.28 देना पड़ेगा ना तो ये तो एस्केप कर पाएगा. तो ये आंसर है. गेटिंग इट? Body 2 is very important. सुनो भाई ये अर्थ है. Masses and radius of the earth and the moon are m1, m2, r1, r2 respectively. The distance between the center is d. The minimum velocity given to the midpoint to a mass m so that it will escape. अब सुनो सिनेरियो क्या हो रहा है. ये अर्थ है, सुने प्लीज. अर्थ है ये, मास m1, रेडियस r1, और ये भाई मून है m2 r2. दोनों के सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस इज d. अब मैं ना दोनों के बीच में इधर खड़ा हूं, मेरा मास है m, और आपको मुझे उठा के फेंक देना है, उठा के फेंक देना है विद सम वेलोसिटी v, सो दैट आई गो वेयर एंड नेवर कम बैक. ना यू ऑल वांट दिस मच ओनली ना, so that I should go to infinity and never ever return. समझा गया सिनेरियो? अच्छा मुझे यहां पर किसने पकड़ के रखा है? दोनों ने. पोटेंशियल एनर्जी किसके कारण है? दोनों के कारण. व्हाट इज द जनरल फॉर्मूला फॉर पोटेंशियल एनर्जी? अरे यार MGH से बाहर निकलो यार, माइनस GMM बाय R. तो इसके कारण पोटेंशियल एनर्जी क्या? ये मिड पॉइंट पे खड़ा हूं मैं, तो यहां से डिस्टेंस कितना हो जाएगा? d/2. और यहां से भी डिस्टेंस कितना हो जाएगा? तो इसके कारण पोटेंशियल एनर्जी बताओ यहां पर, बोलो सही है, माइनस जी एम एम वन, तो m1m बाई d/2 इज ड्यू टू होम अर्थ ना. अच्छा इसके कारण कितना रहेगा? माइनस जी सही है ना, इसको रीशफल करता हूं मैं. So potential energy will become minus 2 GM1 M by D minus G 2 G M2 M by D. ये हो गया potential energy. क्या हो गया? मुझे उठा के क्या कर देना है? फेंक देना है उसको. कितना बना देना है एनर्जी यहां पर? टोटल एनर्जी कितना बना देना है? जीरो. मतलब कहना इसे जितना एनर्जी मैं यहां पर दू, रिजल्टेंट एनर्जी कितना आना चाहिए फाइनली? अच्छा कहना है अप्लाई लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, टोटल एनर्जी इनिशियल इज इक्वल टू टोटल एनर्जी फाइनल, टोटल एनर्जी इनिशियल विल बिकम के ई प्लस पी इज इक्वल टू जीरो.
बिकॉज फाइनली एनर्जी कितना होना मांगता है, जीरो. अच्छा के ई कितना दे रहा है, हाफ एम वी स्क्वायर. और पोटेंशियल तो पता ही है ना, व्हाट इज कॉमन. बोलो प्लस ना माइनस साइन बाहर निकाल दिया ना मैंने, इट शुड बी इक्वल टू व्हाट, जीरो. ये हो गया ना, तो हाफ एम वी स्क्वायर शुड बी इक्वल टू टू जी एम बाई डी एम वन प्लस एम टू. तो एम और ओम उड़ा दो, ये टू टू हो गया फोर, तो वी क्या हो जाएगा, फोर जी बाई डी एम वन प्लस एम टू रूट ऑफ दैट. मिल गया ना आंसर, खत्म हो गया. व्हाट इज द बिग डील इन दिस, वेरी सिंपल सम इट इज, डू यू अंडरस्टैंड. Answer is 1, right? Because जब भी इन्फिनिटी पर जाना है एनर्जी कितना मांगता है, एनर्जी कितना होना मांगता है इन्फिनिटी पर, जीरो. इफ यू इन्फिनिटी एंड स्टॉप ओवर देयर, मतलब आई विल कम ओवर हियर एंड स्टॉप, तो नीदर आई विल हैव पोटेंशियल एनर्जी नॉर आई विल हैव काइनेटिक, सो टोटल एनर्जी विल बिकम इक्वल टू जीरो. बराबर है ना. Kind of sums I expected in the examination. Third is a very interesting question. ये शीट जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. ओके, इफ यू यू कैन क्रैक द एग्जाम विद फ्लाइंग कलर्स इफ यू डू द शीट प्रॉपरली ऑफ एवरी चैप्टर एटलीस्ट टू टाइम्स. वन टाइम तो रिवीजन होगा भाई, वन टाइम तो ऐसे ही होगा फिर भूल जाइए आप लोग. एक और एक टाइम आपको रिवीजन करना ही पड़ेगा ये बुक का, और इसके साथ में आप होमवर्क के तौर पर पिंक बुक सॉल्व कर लो. For USS, you can solve all the important chapters. जो ज़्यादा बेटे जैसे करंट है, करंट के इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो उसके लिए आप एक एक्स्ट्रा बुक भी सॉल्व कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हो आप लोग. बट ये तो होना ही चाहिए सबसे, बिकॉज ऑल सेलेक्टेड क्वेश्चन आर देयर ओवर हियर विद द सिनॉप्सिस प्रॉपरली. आगे बढ़ते हैं हम लोग. सुना, ये बहुत अच्छा समय है. 43rd, थ्री आइडेंटिकल बॉडीज आर प्लेस्ड एट द वर्टाइसिस ऑफ एन इक्विलैटरल ट्राइंगल. Keeping the triangle as such, speed of the body should be rotated in gravitational field so that the triangle moves in circumference of circular orbit. अब सुनो क्या हो रहा है. देखो ये ट्राइंगल है, इसका लेंथ L है. कह रहा है तीन मासेज यहां पर प्लेस्ड है, so that they revolve in a circular orbit under the mutual gravitational force of attraction. म्यूचुअल ग्रेविटेशनल फोर्स, अपने ही फोर्स में ये मास m रिवॉल्व कर रहा है. अच्छा कोई भी एक बॉडी को पकड़ो, कोई भी एक बॉडी को पकड़ो, उसके ऊपर मास देखो बेटा, फोर्स देखो. कैन आई कंसिडर दिस मास, इसके ऊपर इसके कारण फोर्स क्या रहेगा, अट्रैक्टिव. कैन आई से दिस विल बी f. और ये इसके कारण भी क्या रहेगा, अट्रैक्टिव फोर्स ए बी एफ. व्हाट आर द एंगल बिटवीन टू एफ्स, 60. अरे इक्विलैटरल ट्रायंगल है ना बच्चा, तो अगर दो एफ होते हैं और दोनों के बीच में एंगल 60 होता है, तो व्हाट आर द रिजल्टेंट,
रूट थ्री एफ, दिस आई एक्सप्लेन 100 times. तो इसका रिजल्टेंट जो आएगा वो इधर किधर आएगा, कितना आएगा बच्चा, रूट थ्री एफ. अच्छा एफ का वैल्यू कितना है, तो कहना इसे एफ रिजल्टेंट इज रूट थ्री एफ. सो एफ रिजल्टेंट विल बिकम रूट थ्री एफ. क्या रहेगा एफ इंडिविजुअल कितना है, जी एम एम बाई एल स्क्वायर, जी एम एम दैट इज एम स्क्वायर बाई एल स्क्वायर. क्या ये सही है, मतलब नीट के अंदर इतना भाई आंसर नहीं है ये, रुक जाओ, ये फर्स्ट पार्ट है, मतलब ये ग्रेविटेशनल फोर्स जो दोनों के बीच में रिजल्टेंट वो रूट थ्री एफ है. अब कह रहे हैं ये गोल गोल भी घूम रहा है, ये ऐसे घूम रहा है विद वेलोसिटी वी, टेंजेंशियल वेलोसिटी कितना है इसका वी, इसका भी वी और इसका भी वी. कह रहे हैं टेंजेंशियल वेलोसिटी निकालो. कह रहे दिस फोर्स इज एक्टिंग टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द सर्कल. अरे बाबा ये सेंटर है ना यार, तो दिस फोर्स विल प्रोवाइड विच फोर्स. So can I say this resultant force is providing centripetal force? तो ये क्या हो जाएगा, resultant force is root 3 gm square by l square and centripetal force क्या रहेगा, formula क्या है, m v square by r. अब यहां पर problem आ जाएगा r के साथ, r मालूम है क्या आपको, ये तो l है, ये तो l, ये है r, क्या होगा r, ये distance होगा ना बेटा, r ये होगा यार, r ये है ना, रेडियस ऑफ द सर्कल तो ये है. अब आर कैसे निकालेंगे, अब इधर ध्यान देना बेटा, अब इधर ध्यान दो बेटा प्लीज. अगर मैं यहां से एक परपेंडिकुलर बनाऊ, ये एंगल कितना रहेगा, कोई बता सकता है, 30 आधा, ये डिस्टेंस कितना रहेगा, एल बाई टू. तो कैन आई से कॉस 30 विल बी एल बाई टू बाई आर, cos 30 is root 3 by 2 will become l by 2r. So 2 2 cancel ho gaya, so r kya ho gaya, l by, ab isko utha ke idhar dal do, to ye ho jayega root 3 gm square by l square mv square by r. r ki jagah kya aayega, l by root 3, root 3 upar gaya, root 3 root 3 cancel, m m cancel, l l cancel, to v ka value kya aaya, gm by l under root. ये आंसर है, शुरू हो जाओ. ये आईआईटी में आ चुका है पहले एक बार, आपके लिए एक्स्ट्रा ऐड किया है हमने. गॉट इट, ओके 50 4 पार्टिकल्स मास m 2 m 3 m 4 m आर केप्ट एट द सीक्वेंस ऑफ अ कॉर्नर ऑफ अ स्क्वायर ऑफ साइड ए. द मैग्नीट्यूड ऑफ द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑन अ पार्टिकल ऑफ मास m प्लेस्ड एट द सेंटर. अब सुनो मेरी बात, यहां पर एक स्क्वायर है, इसका साइड ए है, मास इज एम
2m, 3m एंड 4m, और यहां पर एक मास लगाया गया m। अच्छा, ये साइड a है, तो कोई बता सकता है डायगोनल कितना रहेगा? कितना रहेगा? तो हाफ ऑफ डायगोनल कितना रहेगा? मालूम है क्या? ये रूट टू है ना, तो ये इसका आधा रहेगा ना, कितना रहेगा? a बाय रूट टू। अच्छा, कहना इसे a बाय रूट टू फॉर पहला वाला, सेकंड वाला, थर्ड वाला, फोर्थ वाला इज द सेम। अब मेरी बात सुनो, इधर बात सुनो बेटा, प्लीज पे अटेंशन। हो गया, इसको मैं डायरेक्टली करता हूं। सुनेंगे, फोर्स का जनरल फॉर्मूला क्या है? ग्रेविटेशनल फोर्स का जनरल फॉर्मूला जी एम एम बाय आर स्क्वायर। कहना इसे इन दोनों के बीच में अगर मैं फोर्स एफ लेता हूं, कितना लेता हूं? एफ। तो इन दोनों के बीच में फोर्स कितना हो जाएगा, कोई बता सकता है? 2F होगा ना यार, क्योंकि मास 2m है ना इसका, ये mm है ना, तो ये m into 2m है, तो फोर्स 2F हो गया। नहीं समझा? अच्छा, ये फोर्स कितना रहेगा यहाँ पर? बोलो ना यार, सिंपल है, कितना रहेगा? 3F। और यहाँ पर फोर्स कितना रहेगा? 4F। अब बात सुनो, बात सुनो, वे F का जनरल फॉर्मूला क्या है? परफेक्ट, जी एम एम बाय आर स्क्वायर, आर इज ए बाय रूट टू द होल स्क्वायर। ये मिला, ये समझा क्या? ये एफ है ना, तो ये 2F है, ये 3F है, ये 4F है। अच्छा, ये लाइन पर देखो रिजल्टेंट किधर आ रहा है, ये 4F नीचे, ये 2F ऊपर, तो रिजल्टेंट कहां आएगा? 2F डाउन। मतलब इन दोनों का रिजल्टेंट ऐसे आएगा, 2F डाउन। अच्छा, ये रिजल्टेंट कहां आएगा? 2F डाउन। अच्छा, कोई बता सकता है ये एंगल कितना है दोनों के बीच में? 90। अरे यार, ये एंगल कितना है दोनों के बीच में? 90 है ना, तो इन दोनों का रिजल्टिंग क्या हो जाएगा? जब 90 होता है तो रिजल्टिंग कितना होता है? रूट टू एफ। मतलब अगर ये एफ है, ये एफ है, तो 90 होगा, तो रिजल्टिंग कितना हो जाएगा बेटा? कितना हो जाएगा? रूट टू एफ, बट एफ इज 2F ओवर हियर, विच कुड बी रिटन एज रूट टू 2F। एफ की जगह कैन आई पुल आउट दिस? जी एम स्क्वायर बाय ए स्क्वायर बाय 2, तो ये कितना हो गया? 4 रूट 2 इज द रिजल्टेंट फोर्स, दैट इज दिस वैल्यू। समझ में आ रहा है बात? कितना फास्ट हो गया देखो वेक्टर डायग्राम से, वरना इसका सॉल्यूशन बहुत लंबा है। इफ यू डू बाय वेक्टर डायग्राम इट बिकम्स वेरी सिंपल फॉर यू। दिस इज द सेंटर, दैट इज एम। Understanding? Thank you.
getting it? Number 57. सुनो, अच्छा आपको एक चीज याद रहेगी, ये अर्थ है, मास है, रेडियस आर. आई फायर अ प्रोजेक्टाइल विद वेलोसिटी वी, इट रीचेस सम मैक्सिमम हाइट. ये फॉर्मूला मैंने दिया है आपको मैक्सिमम हाइट का, किसको याद है क्या? वी स्क्वायर आर अपॉन 2gr माइनस वी स्क्वायर. ये फॉर्मूला आपको याद करना है, फटक से आंसर हो जाएगा. अच्छा, v कितना दिया है क्वेश्चन में, कितने वेलोसिटी से फेंका मैंने? kv. अब सुनो मेरी बात, हाँ इधर, तो वेलोसिटी जितने से मैंने फेंका वाज kv, मैं k इज लेस देन वन ना, तो ये तो ऊपर चले. यहाँ पर क्या मैं लिख सकता हूँ, k स्क्वायर v स्क्वायर r 2gr माइनस k स्क्वायर v स्क्वायर. अब सुनो मेरी बात, सुनो मेरी बात इधर प्लीज. Can anyone tell me the formula for escape speed? Escape velocity का क्या formula है? Under root 2gm by r. Can I write that as under root 2gr? Under root? तो ये क्या बन जाएगा? V square? अरे V is under root 2gr. तो V square क्या बनेगा? 2gr. तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? K square VE square r by VE square minus K square VE square. V square, V square, V square कट गया, तो आंसर क्या आया? K square R upon 1 minus K square, but ये क्या है? H maximum. और अगर last line में आप पढ़ेंगे, तो आपको distance पूछा है from the center of the earth. तो क्या करना है इसके साथ में? R को जोड़ देना. अरे H maximum मिल गया ना? तो from the center of the earth distance कितना रहेगा? H maximum plus R. So can I say actually छोटा R पूछा है? Which will be R plus H. So R plus H की जगह क्या है? ये डाल सकता हूँ मैं K square R 1 minus K square. इसका LCM अगर आप निकालेंगे तो हो जाएगा R minus K square R plus K square R upon 1 minus K square. तो ये कट जाएगा, आंसर आएगा R upon 1 minus K square. This is the answer. तो ध्यान से क्वेश्चन बराबर से पढ़ना कि डिस्टेंस H मैक्सिमम है कि सेंटर से पूछा गया. You getting it? What's happening? अच्छा, क्रिया अगर ग्रेटर देन वन होता तो नहीं कर सकते ऐसे, तो यू कैन डू लाइक दिस बिकॉज देयर विल बी नो मैक्सिमम हाइट. वेयर विल इट गो? टू इंफिनिटी एंड एस्केप. तो आप ऐसे नहीं कर सकते. ये कब वैलिड है? जब केस मतलब इट इज लेस देन एस्केप स्पीड. एक्चुअली दिस आंसर विल बी लेस देन एस्केप वेलोसिटी. के हाफ रहेगा, वन थर्ड रहेगा, एस्केप से ज्यादा देगा तो भाग जाएगा भाई वो. तो मैक्सिमम हाइट का सवाल ही नहीं होता है फिर. तो वहां पर पंच लाइन होना चाहिए, के शुड बी लेस देन हाफ, लेस देन वन, लेस देन वी. अच्छा, के ग्रेटर देन वन होगा तो कैसे करेंगे? I'll do it. 5 minutes will, 2 minutes will take. देखो इधर, एक्स्ट्रा क्वेश्चन. सपोज यहां से मैंने फेंक दिया, ये रेडियस आर था, मास एम है, यहां से फेंका मैंने के विद द वेलोसिटी कितना? के वी, बट के इज ग्रेटर देन वन.
तो कहाँ जाएगा? इन्फिनिटी पर जाएगा और चलने लगेगा विथ सम वेलोसिटी वी डैश. बट आई डू इट अगेन. वो चलने लगेगा इन्फिनिटी पर जाकर और पूछा है कितना स्पीड से चलने लगेगा. क्या करना है हमको? एनर्जी इसको इक्वेट करना है. लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाना है. व्हाट इज द एनर्जी ओवर हियर? पोटेंशियल एनर्जी कितना रहेगा बच्चा? माइनस जी एम एम बाय आर. काइनेटिक एनर्जी कितना है इधर? हाफ एम वी स्क्वायर. बट वी स्क्वायर करेंगे तो के स्क्वायर वी स्क्वायर हो जाएगा. ये इनिशियल इनिशियल. फाइनल पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा इन्फिनिटी पर? जीरो. और काइनेटिक एनर्जी कितना होगा यहां पर? जीरो नहीं होगा, हाफ एम वी डैश स्क्वायर. जीरो कब होगा? जब आप वी देंगे तो. जब आपने वी बराबर बराबर दिया तो यहां पर जाके रुक जाएगा. वी से कम दिया तो मैक्सिमम हाइट रेस करेगा. बट वी से ज्यादा दिया तो इन्फिनिटी पर जाकर चलने लगेगा. कैन आई से टोटल एनर्जी इनिशियल? टोटल एनर्जी विल बी दिस प्लस दिस कम माइनस जी एम एम बाय आर प्लस हाफ एम के स्क्वायर वी ई स्क्वायर. के इज ग्रेटर देन वन विल बिकम इक्वल टू हाफ एम वी डैश स्क्वायर बिकॉज पोटेंशियल तो जीरो है. बोलो एम और एम और एम कैंसिल मल्टीप्लाई बाय टू. सो ये हो जाएगा माइनस टू जी एम बाय आर. बोलो प्लस के स्क्वायर वी ई स्क्वायर इज इक्वल टू वी डैश स्क्वायर. अच्छा क्या मैं इसको लिख सकता हूं? इसको लिख सकता है वी ई स्क्वायर. अरे व्हाट नॉनसेंस मैन. अंडर रूट टू जी एम बाय आर इज वी. तो ये हो जाएगा व्हाट? वी ई स्क्वायर. तो ये हो जाएगा माइनस वी ई स्क्वायर. ये क्या हो गया कॉमन? शॉर्टकट मिला ना सीधा. आपको के का वैल्यू कितना डाल देना है? जो भी दिया रहेगा वो. अभी तीन गुना दिया तो तीन, चार दिया तो चार. यू अंडरस्टैंड? सी शॉर्टकट के तौर पर आप याद कर सकते हो. वी डैश इज इक्वल वी स्क्वायर. या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना, वी डैश इज इक्वल वी ई रूट ऑफ माइनस वन. ये सब कुछ कुछ भी नहीं है. आपको सिर्फ ये फॉर्मूला याद रखना है, आंसर आ जाएगा. ये तो मैंने डिराइव किया ऐसे, बट ये स्टैंडर्ड रहेगा सबके लिए. मतलब के का वैल्यू कितना रहेगा? तीन चार पांच जो भी रहेगा वैल्यू डाल दो. दिस आंसर यू विल गेट. स्टैंडर्ड रिजल्ट याद रखना. एच मैक्सिमम का कैसे स्टैंडर्ड रिजल्ट हमने याद रखा, वैसे ही याद कर लो. V dash is equal to V root of K square minus 1. Now, carefully, listen. Last sum, 67, very important. तो बाकी आप लोग सॉल्व करके आएंगे तो सब. देखो इधर ये स्पीयर है, सुनो इधर बात. स्पीयर है, इसका रेडियस इज आर. देयर इज अ मास स्टैंडिंग ओवर हियर. आई एम स्टैंडिंग ओवर हियर एट अ डिस्टेंस ऑफ आर. अगेन कैन आई से दिस गाय, दिस स्पीयर इज एक्सर्टिंग अ फोर्स ऑन मी. How much is the force exerted by the whole sphere? GMM. ये पूरा मास M है. मेरा मास ले लो छोटा M. By how much R? तो ये हो जाएगा क्या? 4R square. Start में. This is for the whole sphere. Question में split करके बता रहा हूँ. सुनो. अब क्या कह रहा है? ये whole sphere में से एक टुकड़ा हमने काट दिया. कैविटी निकाल दिया. ओके okay? एक कैविटी हमने यहां से निकाल दिया. कितने रेडियस का? आर बाय टू का. मतलब यहां से मैंने एक टुकड़ा ऐसे काट के निकाल दिया. कितना रेडियस हो गया इसका? अरे आर बाय टू हो गया ना यार. ये इसका सेंटर बना ना. ये पहले वाले का सेंटर था सी वन, ये सेंटर सी टू है.
इतना टुकड़ा मैंने काट के निकाल दिया। अच्छा, ये स्पीयर का खाली अगर ये स्पीयर मैं पकड़ू तो कैन आई से ही विल ऑल्सो एक्सर्ट अ फोर्स ऑन मी। खाली स्पीयर, इसका स्पीयर, ये स्पीयर ले लो, खाली ये स्पीयर ले लो, ये कितना आर बाई टू है और ये कितना है आर है, और यहां पर मैं हूं, ये मास है मैं। कैन आई से ही विल ऑल्सो एक्सर्ट अ फोर्स ऑन मी। मैं एकदम स्टेप बाय स्टेप करा रहा हूं, बाद में सम अप करेंगे तो आपको पूरा क्लियरली समझ में आ जाएगा। पे अटेंशन हियर। अच्छा, क्या इसका मास मालूम है आपको? इसका मास आपको पता है क्या? मास आपको पता नहीं है। लेट द मास बी एम डैश। कैन आई से फोर्स ड्यू टू द छोटा वाला रिमूव स्पीयर इज जी एम डैश एम बाय 3R by 2, the whole square. Can I write this as G M dash M 9 by 4 R square? This is due to the cavity. ठीक है, ठीक है, it's okay यार, तो होता रहता है, कोई फर्क नहीं है, ठीक है ना? ये मिल गया। अब हमको सबसे बड़ा दिक्कत है M dash find करना। एक चीज याद रखना, इसका मास कितना है टोटल का? एम। इसका मास, ऑलवेज रिमेंबर, मास इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब, बिकॉज डेंसिटी इज कंसिडर्ड टू बी व्हाट बेटा? कांस्टेंट। इन केस ऑफ स्पीयर, एंड अगर ये डिस्क होता तो मास वुड बी प्रोपोर्शनल टू व्हाट बेटा? आर स्क्वायर। तो यहां पर तो स्पीयर है ना अब। अच्छा, आर कितना है इसका? आर बाई टू का क्यूब करो, आर क्यूब बाय, तो इसका मास रहेगा एम बाय एट, मतलब इसका आठवां गुना, इसका आठवां हिस्सा। मास विल बी प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब। अच्छा, ये डिस्क होता तो इसका स्क्वायर करता ना मैं, तो ये होता 1/4, तो एम हो जाता एम बाय फोर। ये ट्रिक है, ये याद रखना, ये साल आईआईटी में भी आ चुका है इसका कंसेप्ट, ये कंसेप्ट आईआईटी में आया था इस साल। Certain days exam before 15 days exam was there, उसमें ये कंसेप्ट आया था। सम अलग था बट यही कंसेप्ट पूछा गया था। डिस्क रहेगा तो मास इज प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर, और अगर स्पेयर रहेगा तो मास इज प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब। तो इसका मास हो गया एम बाई एट। तो ये फॉर्मूला कितना हो गया आप बताओ मुझे? तो एफ टू कितना हो गया बच्चा? 4g। एम डैश की जगह क्या लिखूंगा मैं? एम बाई एट, एम 9r स्क्वायर। तो ये क्या 4 2s है ना, तो क्या हो गया जी एम एम बाय 18 आर स्क्वायर। किसके कारण? कैविटी के कारण। कैन एनी वन टेल मी व्हाट इज द फोर्स ड्यू टू रिमेनिंग स्पीयर? विल बी एफ वन माइनस एफ टू ना। अरे यार, जो बच गया वो कितना फोर्स एक्सर्ट करेगा? वो दिस माइनस दिस, सो जी एम एम बाय आर स्क्वायर कॉमन, 1/4 माइनस 1/18 विल बिकम जी एम एम बाय आर स्क्वायर कॉमन। ये हो जाएगा 14/4 × 18, 2 7 जा, तो ये हो जाएगा 7 GMM/36 R² बोलो। अच्छा, क्वेश्चन में पूछा गया मालूम है, एफ ऑफ होल स्पीयर अपॉन एफ ऑफ रिमेनिंग स्पीयर। अच्छा, इसका रेशियो क्या है? 1/4, और इसका रेशियो क्या है? 7/36। ये आंसर है। समझ में आई बात?